आजकल इंटरनेट पर एक स्पिरिचुअलिटी की ट्रेंड चल रही है आपकी क्या है स्पिरिचुअल साइड? आप प्रेयर करते हो? बिल्कुल नहीं। कुछ नहीं? भगवान को मानते हो? ना, नहीं मानते हो? मैं कुदरत को मानता हूँ। ओके, लाइक नेचर नेचर इज ए गॉड फॉर मी। थोड़ा बताइए इसके बारे में सर। डोंट बिलीव इतना ही, मतलब ये रोज पूजा करना और ये मुहूर्त और ये वगैरह वगैरह, इन बातों में बिल्कुल नहीं मानता ना। नेचर, पॉजिटिविटी, and I enjoy my work, and I'm a very private person also.